तुमसे भी बड़ा ही है। वजूद दे तो इसका तन्ना चा चाह रहा है, तन्ना चा चाह रहा है ये बकरे के साथ। आप बाहर आओ, चाय ना पियो, और इनसे पूछे, हाँ भाई क्या सोच रहे हो, कौन सा जानवर लेना है आपको? नंबर 25,000 रुपए पलाई ले रहे हैं यहाँ पे ददाब टाउन में। और पलाई का रिजल्ट देख लो, ये व्हाइट वाला था। हाँ रिजल्ट तो है बेहतरीन। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू अदर व्लॉग। मैं हूँ सामा, आपका दोस्त। एक न्यू व्लॉग शुरू करते हैं। और आज का जो व्लॉग है 2026 के जानवर देखने जा रहे हैं। और आज हमारे साथ सुबह सुबह मौजूद है बहादुर, और हम लोग आए हुए बहादुर के घर पे बहादुर को लेने। और यहाँ पे भी हमें पता चला यहाँ पे भी जानवर पल रहे। अगर आप तो नजर आए ना, छोटी सी सुराख से ना आपको जानवर नजर आ रहे होंगे। और बहादुर भाई और इबाद भाई जी भाई, तारे के जा रहे हो शॉर्ट टर्म है, देखते हैं चलता है क्या होगा। चलते हैं बस। हाँ, देखते हैं फिर कहाँ जा। चले दोस्तों, हम निकलते हैं यहाँ से ददाब, और वहां पे देखते हैं हम क्या क्या हम आपको दिखाएंगे आज। हाय बात भाई, ये देखो सन्नाटा, ये सब नॉर्दर्न मंडी के मनाजिर है। और कितना रश होता था यहाँ पे। और ये वो वाली जगह यहाँ पे 40 सीट ओटीटी फैमिली के लिए जो बनाई थी। और मौसम कैसा सुहाना हो रहा है बात भाई? बेहतरीन हो रहा है मौसम, बेहतरीन हो रहा है। याद तो आ रही होगी तुम्हें मंडी थी। जी भाई। है बहादुर भाई, तुम मोबाइल में क्या लगे हो बहादुर भाई? है बहादुर भाई? है बहादुर भाई? है बहादुर भाई? गाड़ी जा रही है बहादुर भाई। है बहादुर भाई, गाड़ी जा रही है। बहादुर भाई ना अभी भी ना थोड़े से वो हुए वे। बहादुर भाई बोल रहे मैं कहाँ आ गया, टाइम गरीबों के बीच में जाके फंस गया। और ये देखते कैटल मंडी 2025 के मनाजिर मैं आपको दिखा रहा हूँ। लेकिन हम 2026 की जानवर देखने जा रहे हैं। पूरे पूरे 1 साल का डिफरेंस है। और ये नजर आ रहा होगा दोस्तों। तो हम पहुंच चुके हैं एना कैटल फार्म पे, और यहाँ पे हम व्लॉग स्टार्ट करेंगे। और यहाँ पे भाई यहाँ हम 3 महीने बाद आ रहे हैं। और यहाँ पे हम 2026 से आपको जानवर दिखाएंगे। तो उससे पहले आपको वीडियो तो लाइक करनी है, चैनल तो सब्सक्राइब करना है। उससे पहले ये आ गया भाई हमारे पास। हाँ भाई, क्या हाल चाल है? ये देख रहे दोस्तों, ये जब हम आए थे ना पिछली बार बच्चा होता था, अब ये भी बड़ा हो गया। और ये यहीं पे छुपट रहा है, ये देख रहे। और ये वही जगह है जहां से हमने बात बेटा जानवर लिया था, और 2-3 जानवर हमने और लिए थे। ये देखते हैं दोस्तों, से आ रहा है ये पास, पुरानी यादें ताजा हो गई। और ये देख रहे हैं आप दोस्तों, ये आंखें वगैरह ये सब आपको नजर आ रही होंगी, बहुत प्यारी है माशाल्लाह। और ये देख रहे, और ये पिछली बार आइटम बच्चे बंदे बैठे यहाँ पे। और ये सब आ गए भाई 2026 से जानवर पे भाई, ये तो मुझे जान ही नहीं दे रहा। और ये मैं आपको जानवर दिखाता हूँ, ये देख रहे आप। और यहाँ पे भाई बत्तख वगैरह ये सब भी है यहाँ पे, कबूतर भी आपको नजर आएंगे। और ये इनके खाने का वक्त हुआ जा रहा है, और सारे जानवर इंशाल्लाह बाहर आ रहे हैं। अब मैं आपको सारे जानवर दिखाऊंगा, लेकिन ये मेरे पीछे से नहीं जा रहा दोस्तों। ये जहाँ जहाँ मैं जा रहा हूँ वहां वहां मेरे साथ आ रहा है। इसको लगता है मोहब्बत ज्यादा हो गई मुझसे। और ये देखते हैं यहाँ पे मुर्गी वगैरह इन सब के भी पिंजरे बने हुए, और बत्तख भी है। और माशाल्लाह कंस्ट्रक्शन वगैरह भी चल रही है, काम तेज चल रहा है यहाँ पे। तो अगर मैं आपको देता हूँ वहाँ बकरों वगैरह का भी पोर्शन है, और ये वो वाला भी पोर्शन देता हूँ मैं आपको। हाँ जा जाऊंगा, ये मेरे पास आ रहा, लग रहा है किसी ने पहचाना नहीं पहचाना, इसने मुझे लाजमी पहचान लिया। ये देख रहे दोस्तों, तो एक जानवर और आया, ये तो मुझे लगता है जो ये भाई ये ना लगता है भाई पैंट शर्ट वालों से ना डरता है। लेकिन पैंट शर्ट तो फिलहाल नहीं पहना हुआ, चड्डा पहना हुआ, लेकिन घबरा आ रहा है ये। देख रहे दोस्तों, मैं जा भागते हुए भी जा रहा हूँ ना, ये वहीं आ रहा है मेरे पास। ये देख रहे दोस्तों, और ये वाली जो साइट है ना, वहां पे भाई बकरे भी आपको नजर आएंगे। ये हम बकरे वाली साइड पे आ गए, और ये सब आपको बकरे नजर आ रहे होंगे, पालने वाले बकरे, ये सब पलने वाले। और अगर मैं आपको ये देता हूँ, देख रहे कितनी बड़ी बड़ी सींगे इसकी, और वो तो भाई दुम्बे है। और ये सब देख रहे आप दोस्तों, जबरदस्त हो गया। ये देख रहे, इसकी तो सींगों से डर लग रहा है। अरे भाई ये तो पीछे हट रहा है। ये देख रहे दोस्तों, तब पोर्शन वगैरह बन रहा है बकरों के लिए।
ये देख रहे हैं दोस्तों, ये पकड़ोती जगह है। ये देता हूँ, ये तो जानवर आ रहे हैं बाहर। और अगर मैं आपको यहाँ देता हूँ, माशाल्लाह से कितने बड़े बड़े जानवर हमें नजर आ रहे हैं। और ये बात भाई भी मौजूद है, ये देख रहे हैं दोस्तों। वहां देता हूँ, वहां पे भी एक जानवर आया हुआ है बाहर पानी के लिए, उसको खड़ा किया हुआ है। और अगर मैं आपको यहाँ देता हूँ, ये देख रहे हैं, जबरदस्त हो गया दोस्तों। ये सब आपको नजर आ रहा होगा, VIP। बच्चे तुम फिर से आ गए, तुम फिर से आ गए, तुम टाक घुसे जा रहे हो मेरे अंदर। अरे भाई, ये तो भाई घुसा जा रहा है मेरे अंदर, ये देख रहे हैं? और ये इसकी तो सिंगे है ना, नुकेली नुकेली सिंगे, ये बस वो नहीं डरे। पहले अब तो ऐसा अंदर चलते हैं। तो ये 2-3 जानवर बंधे हुए, पीछे बंधा हुआ है जानवर। और माशाल्लाह से इनके साइज और वजूद वगैरह भी नजर आ रहे होंगे आप तो। और ये देखा आप दोस्तों, माशाल्लाह। और ये सब कमर वगैरह नजर आ रही होगी। और ये थोड़ा सा हाथ लगाने दे रहे और बाकी हाथ लगाने नहीं दे रहे, ये देख रहे हैं, माशाल्लाह। और अगर मैं आपको वहां दिखाता हूँ, वहां पे भी 2 बच्चियां बंधी हुई है, वो भी दिखाता हूँ मैं आपको। ये दोस्तों, ये आ गई 2 बच्चियां, ये आपको नजर आ रही होंगी। और ये पिछली बार आए थे ना, बहुत छोटी बच्चियां थी, अब ये ना साइज बड़ा हो गया। आए बात भाई, जी भाई, ये वही बच्ची है जो छोटी सी थी, अब बड़ी हो गई है। जी वही देख रहा है। हाँ, लेकिन पहले ये हाथ लगाने देती थी, अब नहीं दे रही। अब थोड़ी सी ना घबरा रही है ये दोस्तों। हाँ, ये बात तो है। अगर मैं आप, और ये देख आप बाहर आओ, चाय ना पियो, ऐसा हो सकता है। और ये देख रहे सब चाय पी रहे हैं, सब लगे हुए चाय पीने। और यहाँ पे भाई मक्खियां बहुत है, लेकिन चाय लाजमी पीनी है। ये व्हाइट वाला भी बाहर आ चुका है, इसका साइज और वजूद वगैरह देते आप। अगर मैं आपको दिखाऊं, ये देख रहे माशाल्लाह, ये आपको नजर आ रहा होगा, इसका साइज और वजूद वगैरह जबरदस्त हो गया दोस्तों। अगर मैं आपको यहाँ देता हूँ, वो दोनों परेशान हो गए भाई, सब तो बाहर ले गए और हमारा नंबर नहीं आया, ये देख रहे। और ये भी नजर आ रहा होगा आपको। और तो ऐसा ना, ये ना मेरे ख्याल से ना घबराता है। अगर मैं आपको देता हूँ, हाथ लाने दे दो भाई, हाथ लाने दे दो सिर्फ। हाँ भाई, लाने दे दिया इसने हाथ। ये देख रहे इसका भी वजूद वगैरह। और ये आया है सबसे बड़ा जानवर, और ये देख रहे माशाल्लाह। और इसकी जसामत वगैरह, इसकी ये देख रहे, सलामी वगैरह चेक करे दोस्त, झालर वगैरह दोस्तों, ये देख रहे माशाल्लाह, जबरदस्त हो गया ये तो। और ये भी नजर आ रहा होगा आपको। और ये भाई पहले मुआयना कर रहा है, उसके बाद यहाँ से जाएगा, जबरदस्त। ये ये देख रहे भगाने तभी अलग ही मजा है दोस्तों। देख रहे दोस्तों, ये जानवर भाग गया आगे। और ये इसका वजूद चेक करे दोस्तों, जबरदस्त हो गया माशाल्लाह। और इसकी कमर वगैरह देख रहे आप दोस्तों, पूरा कमरा है पूरा, जबरदस्त। और सबसे बड़ा जानवर एक ये लगा है, और दूसरा वो व्हाइट वाला, माशाल्लाह। हाइट वगैरह भी आप देख रहे हैं, माशाल्लाह दोस्तों। ये देख रहे द्वार पे खड़े होते ना, ये सिर्फ नजारे देख रहे हैं, कौन सा जानवर अच्छा है, कौन सा जानवर नहीं है, सिर्फ जमीन पास हो रहा है इन लोग पे। और इनसे पूछे, हाँ भाई क्या सोच रहे हो, कौन सा जानवर लेना है आपको? हाँ बात भाई, आप ही बता दो यार, तुझ भी क्या बता, मैंने सुना है भाई, यहाँ पे 25,000 रुपए पलाई ले रहे हैं जानवर पालने की। ये भलाई भाई, 25,000 रुपए भलाई पे जानवर है, आपसे सही पे जानवर है ना? चलो मैं बोलूंगा भाई, वीडियो में मैं मेंशन करूंगा नंबर। 25,000 रुपए पलाई ले रहे हैं यार यहाँ पे ददाब टाउन में। और पलाई का रिजल्ट देख लो, ये व्हाइट वाला खड़ा हुआ है। हाँ, रिजल्ट तो है बेहतरीन। अगर आप दूसरी वीडियो देते, एनाटेटल फॉर्म थी, ये 2 जानवर है, बहुत छोटे छोटे थे, अब बड़े हो गए दोस्तों। उनमें दिखा दो। हाँ ये तो है। महीने का बच्चा ले रहा, 2 साल बाद आप ये देख लो, वीडियो फिर भी ना पता चलेगा, है ना? बड़ा ये देते दोस्तों, बचपन के शौक की बात के अंदर अभी जाग रहा है, और बकरों से खेल रहा है, ये देते हमारे पीछे ला रहा है बकरा। और बकरा बोल रहा है, नहीं भाई मैं बात ही मारूंगा। हाँ, ये तुम्हें ही मारेगा, ये देख रहे हो? हाँ,
जब भी इसको खोला हुआ है बात भाई, ये देख रहे हैं आप दोस्तों। और ये बात के साइज से अंदाजा ला ले कितना छोटा है ये। पहले मेरे अंदर घुस रहा था, अभी बात के अंदर। ये देख रहे हैं आप दोस्तों। चल भाई हमारे पीछे नहीं लगाना। बहादुर के पीछे लगा दिया देते। देते दोस्तों। हाँ बहादुर, तुम्हें भी शौक हो रहा है ना? ये देते हैं आप दोस्तों। अब बहादुर तो छोड़ेगा नहीं ये, चुपट चुपट्टे वो करेगा दोस्तों। जबरदस्त होगी है माशाल्लाह, बहुत क्यूट है, उसकी आंखें भी बहुत क्यूट है माशाल्लाह। ये देते हैं। और ये भाई इसकी नजर ना हमारा ऊपर आई है, अब ये लगता है हमारे ऊपर ही आ गया। चल भाई बात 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 बात। ये देते अब चला गया यहाँ से। ये बात भाई हमारे पीछे नहीं लाओ, सही है ये जो तुम हमारे पीछे लगा रहे हो, बहुत गलत बात है ये। तन्ना चा चाह रहा है ये, तन्ना चा चाह रहा है ये, बकरे दे जात जाती तन्ना चाह रहा है। ये जो नहीं बात भी बहुत गलत बात है। और ये बहादुर के पास आया, ये भी सोचे ये कर क्या रहे दोस्तों। ये सिर्फ बात का नाम है, उसको कुल्ली में डाल दिया है। ये देख रहे हैं आप दोस्तों, आ जाएगा बात। और ये भाई शपाटर भी चलान मारते दिखाएगा, ये चलान मारा। और ये बात भाई के पास आया दोबारा, और ये नजर आएगा आपको। बात भाई ना हमारे पीछे लगा रहे इसको, ये देख रहे हैं आप दोस्तों। और नहीं छोड़ने वाले बात भाई, आप तो आप ले जाओ उसको घर पे। ये देख रहे ये आप आ गया हमारे पास। तो बात भाई ने लगा दिया इसको हमारे पास, लेकिन हम जानवरों के पास जाएंगे ये नहीं आएगा फिर। हाँ बहादुर भाई, क्या मुआयना किया आपने? वो देखो ये बात ने ना वो उसको ना हमारे पीछे लगा दिया दोस्तों। बारिश का मौसम हो रहा है, दुआ करो बारिश हो जाए। तब तो मैं चेक कर रहा हूँ दोस्त, तुमसे भी बड़ा ही है। बात वजूद दे तो इसका, वजूद दे तो तुमसे बड़ा वजूद है इसका। और तुम खाना खाते वो उसको खन करो, वो जाहिर की बात है गुस्सा करेगा वो दोस्तों। देते हैं आप, कौन समझाए हम बात भाई, तो आज समझा सकते हैं। कैसी लगी वीडियो? और बहादुर भाई के घर आ गए, बहादुर भाई को उतार दिया हमने, और विभात भाई भी मौजूद है, विभात भाई के घर चलते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो तो लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन का बटन दबाना। शाम अपने दोस्त को इजाजत दीजिए, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज। चलो भाई टाटा।